हाय एवरीवन। तो आज का हमारा टॉपिक है फिजियोलॉजी ऑफ हार्ट। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था अनाटमी ऑफ हार्ट, मीन हार्ट की स्ट्रक्चर वगैरह देखी थी। तो इस लेक्चर में हम देखेंगे कि हमारा हार्ट वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ हार्ट, स्ट्रक्चर एंड चैम्बर्स ऑफ हार्ट, कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल क्या होता है? हार्ट साउंड। और लास्ट में हम देखेंगे हार्ट के साउंड्स। इसके अगले लेक्चर में हम देखेंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट, कार्डियक आउटपुट, रेगुलेशन ऑफ हार्ट एक्टिविटी, कोरोनरी सर्कुलेशन, व्हाट इज ब्लड प्रेशर, और लास्ट में हम देखेंगे ईसीजी। ईसीजी क्या होती है? तो चलिए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। सबसे पहले हमारे पास है इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में ये है कि द हार्ट इज़ अ मस्कुलर ऑर्गन, मीन हमारा हार्ट जो होता है वो मसल से बना होता है। तो इसीलिए मसल कंट्रक्शन और रिलैक्सेशन में हेल्प करते हैं टू पंप द ब्लड दैट एक्ट एज पंप टू सर्कुलेट ब्लड थ्रू द बॉडी। हमारा हार्ट मसल से बना होता है जो कंट्रैक्ट होते हैं और रिलैक्स होते हैं। तो इस तरीके से ये ब्लड को पंप करते हैं टू सर्कुलेट थ्रू द बॉडी। जब ये ब्लड को सर्कुलेट करते हैं तो ये सर्कुलेट क्यों करते हैं? तो ब्लड जब सर्कुलेट होता है तो वो बॉडीज़ के तमाम टिश्यू तक एक तो ऑक्सीजन सप्लाई करता है और उसके अलावा न्यूट्रिएंट सप्लाई करता है, और वहाँ उन टिश्यू से कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरे मेटाबॉलिक वेस्ट बाहर निकालता है। हार्ट फंक्शंस थ्रू अ कम्प्लेक्स इंटरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस, मस्कुलर कंट्रैक्शंस, वाल्स एंड प्रेशर ग्रेडियंट्स। तो इसके बाद है स्ट्रक्चर एंड चैम्बर्स ऑफ हार्ट। स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट में हम देखेंगे कि ये रफली कोनिकल शेप्ड होती है, और ये इसकी ये टॉप वाली जो साइड होती है ये इसको कहते हैं हम बेस, और इस साइड को कहते हैं हम एपेक्स। ये लास्ट वाले लेक्चर में हमने देखा था। ये इसकी स्ट्रक्चर हो गई। तो अब इसके देखेंगे हम चैम्बर्स। तो हार्ट के होते हैं हमारे पास 4 चैम्बर्स: राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल्स, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। अब हम इसमें देखेंगे कि ब्लड फ्लो कैसे होता है। तो इस इमेज में हम देखेंगे ब्लड फ्लो कैसे होता है। जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो इंफीरियर वेना केवा से इधर राइट एट्रियम में आता है, और अपर साइड से हमारी मीन्स कल वगैरह से, तो यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है राइट एट्रियम में। तो राइट एट्रियम जैसे कंट्रैक्ट होते हैं तो यहाँ से ट्राइकस्पिड वाल से सीधा राइट वेंट्रिकल में आता है। तो राइट वेंट्रिकल से यहाँ पे होता है एक पल्मोनरी वाल्व, ये वाला, ये पल्मोनरी वाल्व। जैसे ही राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होता है तो ये ब्लड यहाँ से सीधा पल्मोनरी ट्रंक में चला जाता है, यहाँ से फिर लंग्स में चला जाता है, जहाँ से ये कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करते हैं और ऑक्सीजन लेके दोबारा पल्मोनरी वेंस के ज़रिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके सीधा आता है लेफ़्ट एट्रियम में। तो लेफ़्ट एट्रियम में जब लेफ़्ट एट्रियम कंट्रैक्ट होता है तो ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड बाई कस्पिड मीन मिट्रल वाल से सीधा आता है लेफ़्ट वेंट्रिकल में। और ये जो लेफ़्ट वेंट्रिकल है ना, ये वाला वेंट्रिकल, ये 3 टाइम्स थिकर होता है देन इन अदर चैम्बर्स। ये राइट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल, लेफ़्ट एट्रियम, और इनसे ये लेफ़्ट वेंट्रिकल 3 टाइम्स थिकर होता है। तो जब लेफ़्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होता है तो एयोर्टिक वाल्व के ज़रिए, ये जो वाल्व है लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि वाल्व जो होता है ना ये ब्लड की यूनिडायरेक्शनल फ़्लो करवाता है। मीन अगर ब्लड यहाँ से आगे चला गया है तो फिर बैक फ्लो नहीं होगा, सीधा आगे जाएगा। तो जैसे ही लेफ़्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होता है तो ब्लड एयोर्टिक वाल्व के ज़रिए एयोर्टा में चला जाता है, फिर ये इसकी ब्रांचेस हैं, तो ये पूरी बॉडी में फिर डिवाइड हो जाता है। तो इस तरह से ये ब्लड हमारे हार्ट के अंदर फ्लो करता है। तो जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी ट्रंक है इसको कहते हैं हम पल्मोनरी सर्कुलेशन। ये वाला हिस्सा जो हो गया ये पल्मोनरी आर्टरी, इसको कहते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन। और ये जो पल्मोनरी वेन्स है, अयोर्टा, लेफ़्ट एट्रियम और लेफ़्ट वेंट्रिकल, इसको कहते हैं हम सिस्टेमिक सर्कुलेशन। क्योंकि पल्मोनरी सर्कुलेशन में
हार्ट जो होता है ना वो ब्लड कलेक्ट करके भेजता है लंग्स को, मीन पल्मोनरी मीन लंग्स को भेजता है। और जो सिस्टेमिक सर्कुलेशन है इसमें हार्ट लंग्स से ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके कहाँ भेजता है, पूरे बॉडी पार्ट में। तो इसलिए इसे कहते हैं सिस्टेमिक सर्कुलेशन। ये थे हमारे पास स्ट्रक्चर एंड चैम्बर्स ऑफ हार्ट। हमने पढ़े हैं हार्ट के 4 चैम्बर्स होते हैं। राइट एट्रियम मैंने बताया डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है कहाँ से, सुपीरियर एंड इंफीरियर वेना केवा से। राइट वेंट्रिकल मैंने बताया है वही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको भेजता है, लंग्स को। इसके बाद लेफ्ट एट्रियम रिसीव करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम लंग्स वाया पल्मोनरी वेन्स। और लेफ्ट वेंट्रिकल जो होता है ना वो बिगर थिकर होता है 3 टाइम्स देन अदर चैम्बर, और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है टू द इंटायर बॉडी। द राइट साइड ऑफ हार्ट हैंडल्स पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड लेफ्ट साइड जो मैंने अभी बताया हैंडल्स सिस्टेमिक सर्कुलेशन। अब इसमें एक और सवाल भी है कि आर्टरीज और वेन्स में क्या फ़र्क होता है। ये देख, एक सवाल था कि आर्टरीज और वेन्स क्या होते हैं। तो आर्टरीज ऐसी ब्लड वेसल्स हैं जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट से लेकर पूरे बॉडी टिश्यूज़ तक पहुंचाते हैं। और वेन्स ऐसी ब्लड वेसल्स हैं जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी से लेकर हार्ट की तरफ आती हैं। तो चलिए चलते हैं, इनमें से दो ऐसी अपोजिट ब्लड वेसल्स हैं जो इस आइडिया के अपोजिट काम करते हैं। वो सबसे पहली है पल्मोनरी आर्टरी। तो ये आर्टरी है, इसको चाहिए कि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट से लेकर कहाँ जाए, बॉडी की तरफ। लेकिन नहीं, ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये वह आर्टरी है जो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर लंग्स की तरफ जाती है। और वेंस को चाहिए कि ये डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आए। लेकिन पल्मोनरी जो वेंस है ये वह वेंस है, पल्मोनरी वेंस जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर राइट एट्रियम में आती है। तो ये था स्ट्रक्चर एंड चैम्बर्स ऑफ हार्ट। तो इसके बाद हमारे पास है कार्डियक साइकिल। द कार्डियक साइकिल refers to the sequence of mechanical and electrical events that occur during one heartbeat। एक हार्ट बीट के दौरान जो हमारे हार्ट के अंदर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इवेंट्स होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल। इट कंसिस्ट ऑफ 2 मेन फेसेस। जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इवेंट्स होते हैं, मीन हमारे हार्ट के अंदर जो इम्पल्सेस जनरेट होती हैं जिसकी वजह से हमारा हार्ट पंप करता है, ऐसे सुकड़ता फैलता है। तो उसके 2 इवेंट्स होते हैं। इट कंसिस्ट ऑफ 2 फेजेस। पहली है सिस्टोल या सिस्टोलिक फेज। सिस्टोलिक फेज को हम कहते हैं कंट्रक्शन फेज। इस फेज में हमारा हार्ट कंट्रैक्ट होगा, जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं वो कंट्रैक्ट होंगे। जो जैसे ही वेंट्रिकल्स हमारे कंट्रैक्ट होंगे तो जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, ये डायग्राम में आपको दिखाता हूँ, ये आगे डायग्राम। जैसे ही हमारा ये वाला वेंट्रिकल और ये सिस्टोलिक फेज में क्या होता है कि जो हमारा वेंट्रिकल्स हैं वो कंट्रैक्ट होते हैं, यानी कंट्रक्शन फेज को हम सिस्टोल कहते हैं। जैसे ही कंट्रैक्ट होंगे, मीन ये वेंट्रिकल कंट्रैक्ट हुआ, ये वेंट्रिकल कंट्रैक्ट हुआ, तो ये जैसे ही कंट्रैक्ट होगा तो ब्लड कहाँ जाएगा, सीधा पल्मोनरी ट्रंक में। तो अगर ये लेफ्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होता है तो ब्लड कहाँ जाएगा, सीधा अयोर्टा में। तो जैसे ही ये कंट्रैक्ट हो गए तो मिट्रल वाल्व, ये वाला वाल्व ये क्लोज हो जाएंगे, और जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये क्लोज हो जाएंगे। जो पल्मोनरी वाल है ये ओपन हो जाएगा, और जो अयोर्टिक वाल है ये भी ओपन हो जाएगा। तो ये था हमारे पास सिस्टोल। सिस्टोल एक कंट्रक्शन फेज होती है जिसमें वेंट्रिकल्स कंट्रैक्ट होते हैं, और इसमें कौन कौन से वाल्व्स ओपन होते हैं और कौन कौन से बंद होते हैं। जो ट्राइकस्पिड और मिट्रल हैं ये क्लोज हो जाते हैं, और जो पल्मोनरी अयोर्टिक वाल हैं ये ओपन हो जाते हैं। इसके बाद है डायस्टोल, रिलैक्सेशन फेज। इसमें ना हमारे वेंट्रिकल रिलैक्स हो जाते हैं। तो जैसे ही रिलैक्स होते हैं तो क्या क्या होता है ये हम डायग्राम में देखते हैं।
तो अब हमारे पास है डायस्टोल। डायस्टोल मीन ये जो हमारा वेंट्रिकल्स है ये वाला और ये वाला रिलैक्स होंगे। जैसे ही रिलैक्स होंगे तो हमारे एट्रियम जो हैं ये वाला एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम, ये कंट्रैक्ट होंगे। तो ब्लड कहाँ आएगा? सीधा वेंट्रिकल्स में, लेफ्ट वेंट्रिकल्स, और यहाँ से आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल और यहाँ से आएगा राइट वेंट्रिकल्स में। जैसे ही रिलैक्स होंगे हमारे वेंट्रिकल डायस्टोलिक फेज में, तो ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है और बाइकस्पिड वाल्व है ये क्या हो जाएंगे? ओपन हो जाएंगे, क्योंकि ये ओपन होंगे तो ब्लड वेंट्रिकल के अंदर आएगा। तो जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये और ये बाइकस्पिड मिट्रल वाल्व ये हो जाएंगे ओपन। और इसके बाद जो हैं मिट्रल वाल्व मीन पल्मोनरी वाल्व और अयोर्टिक वाल्व ये क्या हो जाएंगे? क्लोज हो जाएंगे। तो ब्लड ताकि अंदर अयोर्टा या पल्मोनरी ट्रंक के अंदर ना चला जाए। तो ये था हमारे पास डायस्टोल मीन रिलैक्सेशन फेज। द वेंट्रिकल रिलैक्स, द सेमी ल्यूनर वाल्व्स क्लोज टू प्रिवेंट बैक फ्लो, द एवी वाल्व्स allowing blood to flow from atria into the ventricles। सेमिल्यूनर वाल्व्स कौन कौन से हैं? पल्मोनरी वाल्व और अयोर्टिक वाल्व। और एवी वाल्व कौन से हैं? एट्रियोवेंट्रिकल मीन ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व। अब देखते हैं कार्डियक साइकिल मीन ये सिस्टोल मीन वेंट्रिकल्स की कंट्रक्शन और रिलैक्सेशन है, कितने सेकंड में ये कंट्रैक्ट होते हैं और रिलैक्स होते हैं। जो एट्रियल सिस्टोल है, सिस्टोल मीन कंट्रक्शन, एट्रिया मीन एट्रिया, जो एट्रियम कंट्रैक्ट होते हैं वो लेते हैं 0.1 सेकेंड का टाइम ड्यूरेशन। जो वेंट्रिकल सिस्टोल है, सिस्टोल मीन कंट्रक्शन, जो वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होते हैं वो ड्यूरेशन लेते हैं 0.3 सेकेंड का। और जो कंप्लीट डायस्टोल है मीन एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों की वो जो रिलैक्स होते हैं वो लेते हैं 0.4 सेकेंड। ये जो वन बीट मीन एक बीट में जो कार्डियक साइकिल होता है वो तकरीबन लेता है 0.8 सेकेंड का ड्यूरेशन। तो ये था हमारे पास कार्डियक साइकिल मीन एक बीट में कितने सेकंड में सिस्टोलिक फेज आती है और डायसिस्टोलिक फेज आती है। तो अब हमारे पास हैं साउंड्स ऑफ हार्ट मीन हार्ट की कौन कौन सी। बेसिकली हार्ट की दो साउंड होती हैं, पहली होती है लब और दूसरी होती है डब। तो इस इमेज के ज़रिए हम देखेंगे कि लब और डब कैसे प्रोड्यूस होती है। तो जैसे ही ये ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आता है और इधर राइट एट्रियम से और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, तो ये जो ट्राइकस्पिड वाल है ये ओपन होता है और इधर मिट्रल वाल ये ओपन होता है। तो जैसे ब्लड इधर वेंट्रिकल में आ जाता है तो जैसे ये वाल्व बंद होता है तो ये प्रोड्यूस करता है लब की वॉइस, लब का साउंड जो हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुन सकते हैं। उसके बाद है डब साउंड। डब साउंड जैसे राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है पल्मोनरी ट्रंक में, इधर लेफ्ट वेंट्रिकल से जाता है अयोर्टा में। तो जैसे ब्लड ट्रंक में चला जाएगा और इधर अयोर्टा में चला जाएगा, तो जैसे ये वाल्व बंद होंगे, आपस में बंद होंगे, तो ये प्रोड्यूस करेंगे डब की वॉइस। तो इस तरह हमारे पास हार्ट की दो साउंड्स होती हैं बेसिकली। पहली S1 मीन साउंड 1 लब होती है कास्ड बाय क्लियर ऑफ वेंट्रिकल वाल्व मीन मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व। जो हार्ट की दूसरी साउंड होती है वो होती है डब, जो प्रोड्यूस होती है किसकी वजह से? सेमी ल्यूनर वाल्व मीन अयोर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व। ओकेनली साउंड 3 एंड साउंड 4 में बी हेयर्ड इन एबनॉर्मल कंडीशन। तो ये था आज का हमारा लेक्चर फिजियोलॉजी ऑफ हार्ट, जिसमें हमने देखा इंट्रोडक्शन, स्ट्रक्चर और चैम्बर्स देखे हैं। कार्डियक साइकिल मीन एक बीट में कितनी बार कितने सेकंड में
कंट्रक्शन होती है चैम्बर्स की और रिलैक्सेशन होती है कितने सेकंड में, ये देखा है। इसके बाद हमने हार्ट साउंड देखे हैं।